हेलो फ्रेंड्स, मैं आज आपके सामने अनबॉक्स करने जा रहा हूँ 1200 मतलब बोट 1200। ये स्पीकर है एक, अ, जिसका मैंने रिव्यू देखा था और मैंने भी बुलवाया ये देखने के लिए कि यह सही में वर्थ इट है या फिर सब फेक रिव्यूज़ हैं। बस वो देखने के लिए बुलवाया था। ये इसका बॉक्स है, कुछ इस प्रकार का आता है, कुछ इस प्रकार का ये बॉक्स है। साइट से ऐसा है। ये मैंने अमेजोन से बुलवाया था, जो सेल में मुझे मिला था लगभग 3000 रुपये का। इसमें लिखा हुआ है कि संदिग्ध पैकेट होने पर स्वीकार न करें। ठीक है, लेकिन यहाँ से फटा हुआ था। चलिए ठीक है, मैं यहीं से काटने की कोशिश करता हूँ। अंदर देखने में पता चलता है कि एक बॉक्स और है इसके अंदर, कार्डबोर्ड का बॉक्स इसके अंदर और है। ठीक है, यहाँ से हाँ ठीक है, ये कट चुका है। इसके अंदर एक बॉक्स और निकलता है। इसमें टेप लगा हुआ है अमेजोन प्राइम का, लेकिन मैंने कोई सब्सक्रिप्शन लेके नहीं रखा है। ये कौन है पता नहीं। ये बॉक्स है, आगे पीछे अमेजोन प्राइम की रिबन या फिर उसको टेप बोला जाता है, वो लगा हुआ है। इसको मैं खोलने की कोशिश करता हूँ। ओवरऑल तो सील है। यहाँ से मैं ये टेप को काटने की कोशिश करता हूँ। मैं चाह रहा था कि सीधे निकल जाता, लेकिन वो सीधे नहीं निकलेगा। ओके, मैं काट देता हूँ। यहाँ से भी काटना पड़ेगा। चलिए ठीक है। इसके अंदर कागज भरा हुआ है ताकि बॉक्स आते समय हिलो डुलो ना। ठीक है, मैं कोई बहुत बड़ा प्रोफेशनल यूट्यूबर नहीं हूँ, मैं छोटा सा यूट्यूबर हूँ। बस मैंने ये बुलवाया था और वीडियो डाल रहा हूँ बस। हाँ, तो ये है इसका बॉक्स, कुछ इस प्रकार का दिखता है। डू वॉट फोर्ट यूर वॉट, ऐसा कुछ लिखा है उसमें। सामने से ऐसा दिखता है, ऑल टू योर। ओके, ये ऐसा है। यहाँ भी ब्रांडिंग है, यहाँ भी टेप लगा हुआ है। शायद दूसरी तरफ भी है। ओके, ये भी काटना पड़ेगा। स्लाइड करके निकालना पड़ गया। यहाँ से स्लाइड किया जाएगा। ये है बॉक्स। सबसे पहले मैनुअल दिखती है हमको, और ये कुछ ऐसे सीरीज है, इनको हम बाद में देखेंगे। पहले बॉक्स को निकालते हैं बाहर। कुछ इस प्रकार से ही बॉक्स आता है, मतलब ब्लूटूथ स्पीकर आता है। ये रहा। साइड से ऐसा दिखता है। हाँ, हम ऐसे सीरीज को देखते हैं क्या क्या आती है। ये कुछ पेपर वर्क और उसकी जानकारी, ऑन ऑफ कैसे करना है, यूज़र मैनुअल बोला जाता है जिसको। ये क्यूआर कोड है वारंटी को रजिस्टर करने के लिए। बाकी एसेसरीज में इसको मैं अंदर डाल देता हूँ। एक ऑक्स केबल आती है। ऑक्स केबल के बाद में एक टाइप सी केबल आती है, ये इसको चार्ज करने के लिए। और फिर ये कुछ बुक है जिसमें अदर प्रोडक्ट के बारे में जानकारी है। ये एक स्टिकर है और ये स्ट्रैप है जिससे हम इसको गले में टांग सकते हैं या उठा सकते हैं। ठीक है, हम पावर ऑन करते हैं।
सॉरी गाइस, क्योंकि जिस फ़ोन से मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ उसमें मैं आपको सुना तो नहीं पाऊँगा। लेकिन एक छोटा फ़ोन है, इसमें मैं पेयर करके बता देता हूँ और इसके सैंपल आपको इंस्टाग्राम में मिल जाएंगे। ये साइड में एक आई कार्ड में आप वहाँ जाके चेक कर सकते हैं, या फिर मेरे नीचे डिस्क्रिप्शन में मेरा लिंक रहा होगा, उसमें आप क्लिक करके जा सकते हैं। सर्च तो कर लिया है, देखते हैं पेयर हो रहा है ये। वैसे इसमें कंपनी से चार्ज था ये। हाँ ये देखिए, ये 1200 स्टोन 1200, इसमें क्लिक करता हूँ और ये पेयर हो रहा है, हो गया है पेयर। अब छोटा सा एक एग्जांपल या फिर क्या कहा जाए, मैं एक सॉन्ग प्ले करके दिखाता हूँ। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को दबा देना। ये रहा इसका सैंपल।